एक बार की बात है। एक छोटी चिड़िया रोज उड़ने की कोशिश करती थी, लेकिन ऊंचा नहीं उड़ पाती थी। वह पेड़ों पर बैठी बड़ी चिड़ियों को देखकर उदास हो जाती। एक दिन उसने ठान लिया कि वह हार नहीं मानेगी। वह रोज अभ्यास करती। धीरे धीरे उसका आत्मविश्वास बढ़ा। कुछ समय बाद वह आसमान में ऊंचा उड़ने लगी। सभी पक्षी उसकी हिम्मत की तारीफ करने लगे। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि मेहनत और लगन से कोई भी सपना पूरा किया जा सकता है।